कवि कहता है खेतों में दूर तक मखमल की तरह कोमल हरियाली फैली हुई है। उस पर सूर्य की किरणें ऐसे में लिपटी हुई हैं मानो चांदी के समान उज्ज्वल जाली शोभायमान हो। हरे हरे दिन के धूप में ऐसे तरंगित हो रहे हैं मानो उनके हरे हरे अंगों में से हरा खून झलक मार रहा हो। हरियाली से भरी पूरी धरती पर आकाश का स्वच्छ नीला आंचल छाया हुआ है। कवि कहता है यूं लग रहा है मानो धरती प्रसन्नता से रोमांचित हो उठी हो। रोमांच के रूप में उसके तन से गेहूं और जौ की बालियां उगाई हैं। अरहर और सन की सुनहरी फलियां ऐसे सुशोभित हैं मानो वे वसुधा की कमर पर हैं। उनसे बंधी हुई सुंदर किनकिनियां हो और मधुर ध्वनि कर रही हो। सरसों की पीली पीली फसलें फूल उठी निकलने वाली गंध में मानो तेल की महक है। लो इस हरी भरी धरती की सुंदरता को निहारने के लिए नीलम की कलियों के समान तीसी नामक नीले फूल झांकने लगे हैं। कवि कहता है खेतों में चारों ओर विविध रंगों के फूल खिले हुए हैं। उनके बीच उनसे सटी हुई मटर की फसलें यूं खड़ी हंस रही हैं मानो कोई सखी सजी धजी सखियों को देखकर प्रसन्नता से हंस रही हो। कहीं मखमली पेटियों के समान छिमियां लटक रही हैं जिनमें बीजों की लड़ी सुरक्षित है। विविध रंगों के सुंदर फूल सजे हैं और उन पर तरह तरह के रंगों की तितलियां फिर रही हैं। उन्हें देखकर यूं लगता है मानो फूल ही प्रसन्नतापूर्वक उड़ उड़कर एक वृंत से दूसरे वृंत पर डोल रहे हो। कवि कहता है लो आम के पेड़ की डालियां उज्ज्वल और सुनहरी मंजरियों से लद गई हैं। पतझड़ ऋतु आ गई है। ढाक तथा पीपल के पत्ते पेड़ों से झड़ने लगे हैं। कोयल मतवाली होकर कूक रही है। कटहल का पेड़ महक उठा है। अधखिले जामुन उगाए हैं। जंगल में झरबेरी बेरोन से लद गई है। आड़ू, नींबू, अनार आदि फलों के साथ साथ आलू, गोभी, बैंगन, मूली आदि सब्जियां भी पैदा हो गई हैं। कवि कहता है अमरूद पीले और मीठे हो गए हैं। उन पर लाल लाल चित्तियां पड़ गई हैं। बेर भी पककर मीठे तथा सुनहरे हो गए हैं। आंवलों से पेड़ की डालें लद गई हैं। पालक की खेती लहलहाने लगी है। धनिया महमह करके महकने लगा है। लौकी और सेम की फलियां उगकर चारों ओर फैल गई हैं। टमाटर मखमल की तरह लाल हो गए हैं। मिर्चों के गुच्छे एक बड़ी हरी थैली के समान उगाए हैं। कवि कहता है गंगा की रेत विविध रंगों से सुशोभित है। उसके किनारे रेत ऐसे टेढ़ी मेढ़ी बिछी हुई है मानो उस पर सांपों के चलने के निशान बने हुए हो। गंगा के किनारे पर घास और तिनकों का ढेर छाया हुआ है जिसमें तरबूजों की खेती हो रही है। आसपास बगुले विहार कर रहे हैं। वे अपनी अंगुलियों को कलंगी पर इस तरह फेरते हैं मानो कंघी कर रहे हो। चक्रवाक पक्षी बहते हुए जल में मानो तैर रहे हैं। किनारे पर मगरौठी सोई हुई है। गांव की हरियाली सूर्य की धूप के कारण हंसती हुई प्रतीत हो रही है। सर्दी की धूप भी खिली खिली है। दोनों मानो सुखपूर्वक सो गए लगते हैं। रात ओस के कारण भीग गई है। तारे सपनों में खोए जान पड़ते हैं। यह सजीला गांव ऐसे प्रतीत हो रहा है मानो मरकत का डिब्बा खुला हुआ हो। उस पर नीला आकाश ऐसे जच रहा है मानो उस डिब्बे पर नीलम का आंचल ढंका हुआ हो। सर्दी की समाप्ति पर इस शीतल प्रदेश में एक स्नेह भरी अनुपम शांति छाई हुई है। इस प्रकार यह गांव अपनी शोभा से लोगों का मन हर लेता है।